ઓગણચાલીસ લાખ થી વધુની કિંમત ની છેતરપિંડી કરી છે ગુજરાતમાં છેતરપિંડીના કિસ્સા વધી રહ્યા છે ત્યારે સુરતના તલાબતપુરામાં એક દંપતી યુવતીને આઈપીઓ લોન્ચ કરવાની વાતમાં રૂપિયા

યુતિ હાલ એક જ માંગ કરી દે છે કે તેના રૂપિયા પોલીસ પરત અપાવે ત્યારે આગામી સમયમાં પોલીસ વધુ સુ કાર્યવાહી કરે છે તે જોવાનું રહ્યું સમગ્ર ઘટનામાં દંપતીની સામે પોલીસે ગુનો નોંધીઓ છે અને તેમને જડપવા માટે કાર્યવાહી હાથ ધરી છે ત્યારે દંપતીએ અન્ય કોઈની સાથે પણ છેતરપિંડી કરી છે કે નહીં તે દિશામાં આરોપીઓ જડપાસે પછી યોગ્ય ખબર પડશે મેજિસ ઓફિસમાં કામ કરી હતી અuske boss ka naam Anil Virani tha aur Bharti Virani tha दोनों हस्बैंड वाइफ ये फॉर्म चलाते थे वहाँ पे मैं जॉब कर रही थी एज एम्प्लॉय वहाँ पे मैं काम करती थी पिछले ढाई तीन साल से वहीं पे काम कर रही थी तो एक दिन मैं अपने फ़ोन पे अपने पापा से बात कर रही थी हमारी कोई प्रॉपर्टी थी वो सेल होने के बारे में बात कर रही थी तो अनिल ईरानी वहाँ पे ही थे और उनकी वाइफ भी वहाँ पर थी तो उन्होंने सब मुझसे डिस्कसन किया क्या है कैसे है तो फिर मैंने उन्हें ये सब कुछ बताया कि हमारी फाइनेंशियली कंडीशन बहुत ख़राब है तो हमें प्रॉपर्टी सेल करनी है तो उसके लिए ये सब बात चल रही थी तो उन्होंने ये चीज़ें सारी सुनी तो आठ दस दिन बाद में मुझे भारती विररानी ने पूछा कि तुम्हारी प्रॉपर्टी सेल हो गई तो मैंने बोला हाँ मैम हो गई है तो बोले ठीक है तो उन्होंने मेरे को एक दिन बिठा के मीटिंग की भारती विररानी ने अनिल वीरानी ने कि तुम्हारे जो भी पैसे आए हैं हमारा स्टॉक का ऑफिस है लेकिन हम लोग अपना आई लॉन्च करने वाले हैं तो हमें पार्टनरशिप की ज़रूरत है तो तुम आ, हमारे साथ काम कर रही हो तो हम चाहते हैं कि तुम हमारी पार्टनरशिप में इन्वॉल्व हो जाओ तो मैंने कहा ये तो बहुत बड़ी चीज़ है तो मेरे को घर पे बात करनी पड़ेगी तो मैंने अपने पापा से बात की थी और मैंने फिर पापा को ऑफिस में मीटिंग करवाई थी तो वहाँ पे भारती बिरानी अनिल बिरानी थे उन दोनों ने हमें कन्विंस किया और हमें बोला कि दो तीन महीने में, में मेरा जो सेवी से मैं वहाँ पे अप्लाई कर दूँगा और जो भी प्रोसेस रहेगी आईपीओ की वो मैं पूरी करने वाला हूँ तो आपका दो तीन महीने में पार्टनरशिप भी अपने साथ हो जाएगी और आगे काम भी स्टार्ट हो जाएगा ये सारी बातें उन्होंने मेरे को और पापा को समझाई थी तो फिर हम लोगों ने एग्री किया उसके बाद में हमें जो अमाउंट देनी थी तो हमने उनको अमाउंट दी और सारा ऑनलाइन ट्रांजेक्शन हमने किया था उनके भारतीय बिरानी के अकाउंट में किया था उसके बाद उन्होंने हमें सिक्योरिटी के हिसाब से चेक दिए थे भारतीय वारे ने मेरे को चेक दिए थे और उसके बाद में दो तीन महीने हो गए थे लेकिन वहाँ से कोई भी वैसे रिस्पांस नहीं आ रहा था कि ये मेरा काम स्टार्ट हुआ है कि नहीं हम पूछते थे उन्हें तो हमें कहते थे कि अभी पेपर वर्क बाकी है थोड़ा सा अभी डिले है दिल्ली जाते रहते थे वो तो हमको लगता था कि शायद काम स्टार्ट हो ही जाएगा कुछ ही टाइम में बट नहीं हुआ ऐसे करते करते टाइम बीत रहा था तो हम थोड़ा प्रेशर करते थे कि हमें ज़रूरत है घर खर्च के लिए क्योंकि कुछ भी पैसा जितना भी था हमें सब कुछ उनको दे दिया था उन्होंने सब कुछ उस हिसाब से हमसे ले ही लिया था जहाँ से मिला के तो उसके बाद में हमें वो कुछ दे नहीं रहे थे तो थोड़ा प्रेशर बनाया तो उन्होंने हमको थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत दिया घर खर्च के हिसाब से पैसे हमें मिलते रहे थे अकाउंट के अंदर मेरे उसके बाद और टाइम हो गया था तो मैं उनको रोज़ पूछती थी कि क्या हो रहा है सर कुछ हो रहा है कि नहीं हो रहा है आप हमें कुछ तो रिस्पॉन्स कीजिए उन्होंने कोई रिस्पॉन्स नहीं किया हमें उसके बाद में एक दिन ये सब कुछ उन्होंने सड़ने और स्कैम करके वो यहाँ से चले जाते हैं तो मैं उनके फ़ैमिली में उनके घर पे जाती हूँ तो वहाँ पे भारती विररानी विनोद वीरानी और उनकी बहन टीना विरानी वहाँ पर रहते हैं मैं उनको पहले से जानती हूँ क्योंकि हमारे ऑफिस में ये लोग आते रहते थे उनकी सिस्टर तो हमारे वहाँ पर ही काम करती रहती थी और उनके फ़ैमिली में भी काफ़ी जैसे उनके चाचा हैं उनके भांजे हैं वो सब वहाँ पर आते रहते थे तो मैं उनके घर पर गई तो विनोद विनोद वीरानी जो उनके पापा हैं उन्होंने वहाँ पे मेरे साथ बहुत बदतमीजी की गाली गलोज किया मैंने जब उनसे अपने पैसे मांगे तो उन्होंने मुझे बहुत धमकियाँ दी इवन मैं वहाँ पर फर्स्ट टाइम अकेली गई थी सेकेंड टाइम भी मैं वहाँ पर गई थी फ़र्स्ट टाइम उन्होंने मुझसे थोड़ा सा रूडली बात किया और मेरे को वहाँ से निकाल दिया सेकेंड टाइम जब मैं उनके घर पर गई थी तब विनोद बिरानी ने और उनकी जो मम्मी थी उन्होंने मेरे साथ बहुत बदतमीजी की थी वहाँ पे और मुझे एकदम धमकाया था वहाँ पे बिठा के कि तेरे पैसे नहीं मिलेंगे तेरे को जो करना है कर तो मैंने कहा था कि मेरी कंडीशन मरने की जैसी हो चुकी है तो उन्होंने मुझे कहा था इधर को मरना है तो जाके बाहर मर हमें उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता नहीं देंगे हम तेरे पैसे तेरे को जो करना है कर ले ये सारी बातें वहाँ पे की थी और उस दिन उसकी मम्मी भी मेरे साथ बहुत ही मतलब ऐसे हाथा ही हाथापाई जैसी सिचुएशन आ गई थी तो वहाँ पे कोई एक बैंक का कोई मैनेजर था वो एक मेरे जो बॉस था उनका आ, कोई लोन चल रहा होगा तो वो वहाँ पर आए थे सडनली उन्होंने मेरे को देखा तो उन्होंने मुझे वहाँ से सेव किया और मैं वहाँ से फिर निकल गई उसके बाद में फिर मैंने वहाँ पे नहीं गई उनको कॉल करती थी बट वो मुझे कॉल पे कोई रिस्पांस नहीं करते थे उसके बाद में फिर मैंने पुलिस केस किया था